यार लाइफ में कभी कभी इतना ज़्यादा गड़बड़ क्यों हो जाता है। आज हम गए कोटी घूमने और हमारा पेट्रोल ही ख़त्म हो गया बीच में। और 10 किलोमीटर तक कोई पेट्रोल पंप नहीं था। पर कुछ दूर जाने के बाद हमें एक गांव मिला जहाँ पे बॉटल में पेट्रोल मिल रहा था। पर कोई नहीं, डूबते को तिनके का सहारा। फिर हम निकल गए अपनी मंजिल की ओर, कोटी, जो कि देहरादून के पास की एक बहुत ही सुंदर सी जगह है। और वहाँ पे ट्रैकिंग भी होती है, जो कि धूप के कारण हम लोग कर नहीं पाए। पर यार व्यू की क्या ही बात करूँ, आप लोग खुद ही देख लो। चारों ओर पहाड़, बहुत सुंदर व्यू था, बहुत ज़्यादा।